एक तंग गली में वही छोटा सा पिल्ला रोज एक पिंजरे के पास बैठता था। पिंजरे में बंद नन्ही चिड़ियां डर से कांपती थीं। पिल्ले के कपड़े फटे थे, आंखों में भूख और दिल में दर्द। लोग आते जाते रहे, किसी ने ध्यान नहीं दिया। पिल्ला रोज पिंजरे को देखता और जैसे अपनी आंखों से कहता, तुम भी मेरी तरह कैद हो। एक दिन दुकान बंद रह गई, पिंजरा खुला था। पिल्ले ने अपने छोटे पंजों से धीरे से पिंजरा हिलाया। चिड़ियां